बहुत समय पहले की बात है। एक घना हरा भरा जंगल था। उस जंगल में ऊंचे ऊंचे पेड़, रंग बिरंगे फूल, मीठे पानी की नदियां और चहचहाते पक्षी रहते थे। जंगल के बीचों बीच एक पुराना बरगद का पेड़ था, जिसे सारे जानवर सम्मान की नजर से देखते थे। उसी बरगद के पेड़ पर रहता था एक सुंदर हरे पंखों वाला तोता, जिसका नाम था टिंकू। टिंकू बहुत चंचल, तेज और बातूनी था। उसे उड़ना, नई जगह देखना और सबको अपनी मीठे आवाज में गाने सुनाना बहुत पसंद था। बरगद के पेड़ के पास ही एक शांत सा तालाब था। उसी तालाब में रहता था एक कछुआ। कछुआ बहुत धीरे चलता था, कम बोलता था और ज्यादातर समय सोचने में बिताता था, लेकिन उसका दिल बहुत बड़ा और स्वभाव बहुत ही समझदार था। एक दिन टिंकू उड़ते उड़ते तालाब किनारे पहुंच गया। उसने देखा कि कछुआ धूप में बैठा, आंखें बंद किए कुछ सोच रहा है। टिंकू बोला, अरे दोस्त, तुम इतने चुप क्यों बैठे हो? कुछ बोलते क्यों नहीं? कछुए ने आंख खोली और मुस्कुराकर कहा, मैं जीवन के बारे में बहुत सोच रहा हूँ। हर चीज को समझने में समय लगता है। टिंकू हंस पड़ा, इतना सोचोगे तो जिंदगी कब जियोगे? कछुए ने शांत स्वर में जवाब दिया, और बिना सोचे जियोगे तो गलती कब समझोगे? और उसी दिन से दोनों की दोस्ती शुरू हुई। हर दिन टिंकू उड़कर जंगल की खबरें लाता, कहाँ मीठे फल लगे हैं, किस पेड़ पर नई कोपल आई है और कौन सा जानवर क्या कर रहा है। कछुआ बदले में टिंकू को सिखाता था धैर्य रखना, मुसीबत में घबराना नहीं और हर काम सोच समझकर करना। धीरे धीरे टिंकू पहले से ज्यादा समझदार हो गया और कछुआ पहले से ज्यादा खुश रहने लगा। एक दिन जंगल में जोरदार आंधी आई, पेड़ हिलने लगे, डालियां टूटने लगी। टिंकू तेज हवा से संतुलन खो बैठा और नीचे गिर पड़ा। उसके पंख में चोट लग गई और वह उड़ नहीं पा रहा था। टिंकू डर गया। कछुए ने उसे देखा और बोला, डरो मत दोस्त, धैर्य रखो। कछुआ कई दिनों तक टिंकू के पास बैठा रहा, उसके लिए फल लाता, उसे हिम्मत देता और कहता, समय हर घाव भर देता है। कुछ दिनों बाद टिंकू ठीक हो गया। उसकी आंखें नम थी। अब समझ आया कि सच्चा दोस्त वही होता है जो मुश्किलों के समय साथ दे। टिंकू ने भावुक होकर कहा, अगर तुम साथ न होते तो मैं कभी बच नहीं पाता। टिंकू मुस्कुराया और बोला, और अगर तुमने मुझे धैर्य न सिखाया होता तो मैं बीच रास्ते में हार जाता। दोनों हंस पड़े। कुछ समय बाद जंगल फिर से हरा भरा हो गया। आज भी बरगद का पेड़ उनकी दोस्ती की कहानी सुनाता है।